हाँ बिल्कुल देखिए जे आम आदमी पार्टी की सरकार का वादा था कि पंजाब को नशा मुक्त करना और खास करके जो वो नशे हैं जो इंसान की जिंदगी के लिए घातक हैं सो तो जिनकी वजह से हमारे जो पंजाब के युवा हैं वो उसके जाल में फंसते हैं सो तो इसलिए मान सरकार का एक वादा था और उस वादे के मुताबिक हर रोज आप लोग देखते हो कहीं ना कहीं ड्रग्स के खिलाफ जो इसके सप्लायर हैं, जो इसके पीछे आ, लगे हुए हैं उनके ऊपर कार्रवाई होती है और उस कार्रवाई के तहत जो कानूनी प्रक्रिया है आ, उसको अडाप्ट करके आ, हम लोग आ, इन जो नशे के सुधागर हैं, व्यापारी हैं उनको सजाएं मिले वो सलाखों के पीछे जाएं, और पंजाब एक खुशहाल जीवन जी पंजाब के जोवा आगे बढ़े तो इसके लिए ये सारे कदम उठाए जा रहे हैं प्रताप वाजपेयी की तरफ से बड़ा बयान दिया गया था कि 32 हम आदमी पार्टी के विधायक उनके संपर्क में हैं उसको लेकर आप क्या तो देखिए प्रताप बाजवे जैसे इंसान को ऐसे मखौल नहीं करने चाहिए मुझे लगता है कि पंजाब के लोग ऐसी बातों को सीरियस नहीं लेते हैं और वैसे भी खुद प्रताप सिंह बाजवे का अपना घर आधा बीजेपी के अंदर है सो जैसे खबरें आ रही हैं अभी वो खुद भी बीजेपी के संपर्क में है बीजेपी के नेताओं से बातचीत करते रहते हैं तो आप लोग पिछले पांच वर्षों की हिस्ट्री देखेंगे तो ना केवल बल आज बल्कि के कई बार ऐसे मौके आए हैं जब उनके ऊपर जो अंगल उठती रही है कि वो बीजेपी के संपर्क में है तो भाजपा प्रताप सिंह बाजवा जी अपनी पार्टी की चिंता करें बहुत सारे लोग उनकी पार्टी के जो भाजपा के अंदर पिछले समय में गए हैं तो आम आदमी पार्टी श्री अरविंद केजरीवाल जी की गुवाई में और भगवंत मान जी की रहनुमाई में पूरी तरह चट्टान के साथ और पंजाब के हिस्से के लिए हम लोग काम कर रहे हैं वैसे भी कांग्रेस के पास कोई मुद्दा नहीं है तो ऐसे उलझलूल बातें करके वो सुगुल करते रहते हैं